Hey, what's up guys, it is your boy Fizzy and Fizan and I'm back with another video। तो आज के व्लॉग में हम सिर्फ साइकिलिंग करेंगे, नथिंग बट साइकिलिंग। और मैंने एक बात नोटिस किया कि मेरी पूरी ये शर्ट है ना, इस शर्ट में मेरी बिल्ली के बहुत ज़्यादा बाल है। तो पूरी वीडियो में प्लीज़ इग्नोर माई शर्ट, इस बिल्ली के बाल एंड आई होप यू गाइस एंजॉय माई वीडियो। और अब जा रहे हैं, इसके साथ मैं साइकिल करने जाऊँगा। My goodness. We at the park. Now we chill. You wanna race? You wanna race me, nigga? You will never catch me. You're so slow. Damn. No. I'm gonna win. Yeah, मैं जीत गया बस. 3, 2, 1, go. जाना कहाँ है? Straight के अंदर. You're a loser. You can't win this. I'm a fuck you. मैं जीत गया. मैं जीता हूँ. बस इसको छोड़ दूँगा. इसको छोड़ के भागो. तो वो तो ये है. Damn, he's fucked, man. पार्क आ गया. As you can see, पार्क है. यार मैं ना तुम्हें चैलेंज देता हूँ. चैलेंज पूरा किया ना, मैं तुम्हें पानी पिलाऊंगा. तूने कहाँ गया? इसके ऊपर चढ़ना है 3 सेकंड से. यही चैलेंज है, मैं दे दूँ यार चढ़ जा ना. 100 रुपये दूंगा. 100 रुपये से ज़्यादा मेरे पास पैसे पड़े हैं. अच्छा सुना है, इसके अंदर स्लाइड कर. स्लाइड ही कर ले. अच्छा यही चैलेंज मैं तुझे देता हूँ. अच्छा जा. ये लोग होते हैं जो कहते हैं, मतलब जो टीचर क्वेश्चन देते हैं ना, तो टीचर से कहते हैं टीचर में हम आपको यही क्वेश्चन देते हैं. चला जा. नहीं वाई यू स्केर्ड? हाँ देख तेरा शैडो भी कितना स्केर्ड है. शैडो पता है क्या होता है? नहीं, शैडो की डेफिनेशन क्या होती है? अच्छा शैडो किस कलर में होता है यही बता दे. ब्लैक में होता है. सही तो है, पर्पल में होता है. कभी शैडो देखा है? शैडो तो मेरा दोस्त है. वो एक बच्चा यहाँ से स्लाइड कर रहा है, ये नहीं कर सकता. ये तेरी हाइट कितनी है? देख कितना सा बच्चा है तू. वो देखो बच्चा स्लाइड कर रहा है और तू नहीं कर सकता. मैं बड़ा हो गया भाई. ये मैं तो पार्क आने की उम्र नहीं है. When you hate your cycle. बस की ब्रेक लगाइए. क्रिकेट नहीं खेलना यार मेरे. मुझे राइट हैंड से चलानी पड़ेगी कि पता नहीं क्या हुआ है. मेरी ये वाली ब्रेक थोड़ी बुरे कंडीशन से गुजरी, इसलिए वो RIP होगी. गाड़ी अब अगर अब कोई भी मेरे सामने आया, मैं ब्रेक नहीं लगा सकता, मैं मर जाऊँगा. हाँ हाथ भाई, बहुत मज़ा आया. हमने पूरे 5 घंटे साइकिलिंग की है. साइकिलिंग से वापस आ गए और इसको मैंने पेनल्टीज़ के लिए चैलेंज किया. मतलब इसने एक्सेप्ट ही क्यों किया? वो पता है क्या होती है? क्या होती है? गेम होती है. कितना अच्छा होता है इसको पता है. ये हमारा गोल है. दोनों चीज़ के बीच में देखते कौन जीतता है.
इतना इतना ब्लॉग नहीं किया, इतना कुछ था नहीं ब्लॉग करने को। तो अब मैं वापस आ गया हूँ। अब मैंने अपनी कपड़ों की अलमारी है, ये देखिए इतनी नीट अलमारी आपको शायद कहीं नज़र आए। तो अभी मैं काफ़ी थक चुका हूँ। मैंने पेनल्टीज ली, उसके बाद मैंने फिर उसी कज़न के साथ थोड़ी फुटबॉल खेली और अब मैं रिमेंबर व्हेन आई सेड कि मैं ये अपनी क्लोजेट साफ करने जा रहा हूँ। Yeah. About that. Who was that? यार आपको अच्छी हमारा दिमाग